उपन्यास नगर का गीत ख्वाबों की उस पुरानी बस्ती में, पुरानी दिल्ली की गलियों जैसा एक नगर था सपनों का, जहां हवाओं में घुलता रहता संगीत पुराने अपनों का। पत्थर वाली उन राहों पर बरसों की कहानियां सोती थी, हर खिड़की पर बैठी शामें चुपके रोती थी। उस नगर की भीड़ में फिर भी एक अजीब तन्हाई थी, हर चेहरे पर मुस्कान मगर आंखों में गहराई थी। वहीं कहीं एक पुरानी हवेली पीपल के नीचे रहती थी, जिसकी टूटी दीवारों में बरसों की यादें बहती थी। उस हवेली में रहता था एक कवि, दिलों का राजा, जिसकी आंखों में बसता था अधूरा सा कोई ताज महल साजा। लोग उसे आरिफ कहते थे, वो खामोशी का साथी था, शब्दों से रिश्ते बुनता, तन्हाई का परवाना था। हर शाम नदी के साहिल पर वो गीत पुराने गाता था, जिन गीतों में बिछड़े लोगों का दर्द समंदर बन जाता था। एक दिन सावन की बारिश में नगर अचानक भीग गया, और उसी धुंधली राहों पर एक चेहरा चांद सा दिख गया। भीगे बाल और आँखों में अधूरी सी कोई कहानी थी, उसकी धीमी मुस्कानों में बरसों की वीरानी थी। उसका नाम नूर बताया गया, वो शहर नई आई थी, लेकिन उसकी चुप आंखों में कोई सदियों की परछाई थी। जब पहली बार वो आरिफ से उस पुराने पुल पर मिली, दोनों की खामोशी जैसे धीरे धीरे गीत बनी। ना कोई वादा न बातें थी, बस आंखों का अफसाना था, जैसे दो बिछड़ी रूह को फिर से मिलना ना था। नूर किताबें पढ़ती रहती, आरिफ शेर सुनाता था, और चांद
कर मोहब्बत गाता था। धीरे धीरे उन गलियों में इश्क का मौसम उतर गया। सूखा पीपल भी शाखों पर हरा हरा बिखर गया। नदी किनारे बैठ दोनों ख्वाब नए सजाते थे, और दूर कहीं मंदिर से घंटों के स्वर आते थे। और कहा करके इश्क पर सच्चा हो जाए तो दुनिया की हर वीरानी फूलों जैसी लग जाए। आरिफ हंस कर कह देता, इश्क तो एक दरिया है जिसमें डूबे जो इंसान वो फिर खुद से जुदा है। नगर के लोग कहानी बनकर उन दोनों को पढ़ते थे। उनकी चुप सी मोहब्बत पर धीरे धीरे मर के थी। मगर हर किस्मत के हिस्से में पूरा चांद कहाँ होता है। हर प्रेम कहानी का आखिर मीठा अंत कहाँ